अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं नुमान अफजल और आप लोग देख रहे हैं जी बकरी वाला यूट्यूब चैनल। ये हमारा है जी सुल्तान ब्रीडर बच्चा, जो मैं अक्सर आपको वीडियो में जो है ना थोड़ा थोड़ा दिखाता रहता हूं, लेकिन आज मैंने सोचा कि आपको प्रॉपर इसकी मुकम्मल वीडियो जो है वो बना के दिखाऊं। तो ये दूध जो हम इसको पिला रहे हैं ये इसी की माँ का दूध है, ठीक है ना। तो यार ऐदा ही मूँह च पाने, खुद ही पी लेना, बोतल मूँह च कर छड़ दे, मुँह पिएगा। यार बकरी के नीचे हम इसलिए नहीं छोड़ते कि बकरी के थन वगैरह पे ना जो है वो दांत वगैरह ना लगा दे और कोई इशू ना बने, तो मैं ख़ुद पिलाता हूँ। इससे पिलाया नहीं जा रहा और थोड़ा सा रह गया, फांसी वगैरह ना लगा दे, इसलिए मैं आपको पिला के दिखाता हूँ। तो फिर इंशाल्लाह बाकायदा मैं आपको इसका कद, वज़न और उम्र सारी बताता हूँ। ये 6 महीने का बच्चा अब हुआ है। इसका मैं आपको बताता हूँ, वो जो बच्चे फिर रहे हैं ना, ये बच्चे, ये पठ जो है, ये बच्चे ये सेम एक ही दिन के हैं, लेकिन जो सही फ़र्क इसने डाला दूध का डाला है, क्योंकि जो इसकी माँ के नीचे जो है वो 3.5 किलो दूध है। जब ये ताज़ी सुई होती है 3.5 किलो दूध देती है। ये काली बकरी है इसकी माँ जो है, जो सेंटर के अंदर है वो बड़ी खुली में, जिसने ये गर्दन ऊपर उठाई है। ये देखें क्या क्वालिटी की जो है ये बकरी है। तो अब इसको सोए हुए भी 6 महीने हो गए हैं, अब भी इसके नीचे जो है वो 2.5 किलो माशाल्लाह से दूध है। और ये हमारा बच्चा है जी, ठीक है। ये आप निकोड़ा वगैरह इसका चेक करें, छड़ी तरह नो छड़ दें, ये देखें माशाल्लाह निकोड़ा, कान, हाइट, और ये पीछे से इसके आपको मैं ये भी दिखा देता हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह हर लिहाज से बकरा ये पूरा। अब मैं आपके सामने इसका हम जो है वो हाइट चेक करेंगे। फ़र्स्ट टाइम मैंने भी हाइट चेक करनी है, इससे पहले मैंने भी कभी इसकी हाइट चेक नहीं की, ठीक है। और वज़न अब से मैंने काफ़ी देर पहले किया था, तब इसका 25 kg था। अब माशाल्लाह से उम्मीद है कि ये 1 मन के राउंड अबाउट चला गया, मन के पास है। फाड़ जरा बकरा, गत्ता फाड़ लाया देख लो, एक ही झग रह गई सी, पिला दे। और ये जी अब देखें, लत जोर नाल, अगली दो लत्तां नाल ला, हाँ थे, ठीक है, बस ठीक है। खड़ा हो ना, बस तू खड़ा ही है, और तू खड़ा ही है, ठीक है, मैं कर रहा हूँ। 1 मिनट। अभी चाहिए जी अपने ना टांगों पे पूरा खड़ा है। अभी मैं इसकी टांगें जोड़ के ना तो फिर इसकी हाइट करता हूँ। ये है जी, अब इसकी हाइट चेक करते हैं, हाइट इसकी क्या है। ये देखें फीता मैंने नीचे लगा दिए, और उस्ताद जी खलोइयो, सीधा नहीं खड़ा हो रहा, ये सीधा आ गया। ये देखें ये जो जोड़ है ना, जोड़ इसके ऊपर लेके आया हूँ, ना कि मैं आगे पीछे कहीं लेके गया हूँ। ये देखें 32 इंच सीधा खड़ा करना, ऊपर करना दी गर्दन। ये देखें ये बिल्कुल 32 इंच इसके जोड़ के ऊपर, ये सेंटर और ये इस लाइन पे है, इस जोड़ के ऊपर। कुछ लोग जो है ना वो गर्दन की तरफ ले जाते हैं वीडियो बनाने के चक्कर में ना, फीता गर्दन की तरफ ऐसे सीधा कर दिए, ये नहीं होता। आपने इस जोड़ के ऊपर रखना है। तो 32 इंच इसकी ये जो है ना हाइट हुई है अल्हम्दुलिल्लाह। और वज़न अभी इसका करते हैं। अहमद कंडा ले अंदरों, माशाल्लाह 32 इंच है, 6 महीने इसकी एज है, और अभी दूध पीता है आपके सामने। दूध बकरी के नीचे से भी पीता है, लेकिन फिर वो दांत लगा देता है, इसलिए हमने एहतियातन जो है, क्योंकि एक मेरे पास पट है वो उसने जो है वो भी बड़ी है, वो भी दूध पीती थी, तो उस वजह से जो है ना वो बकरी के थन जो है उसने ख़राब किए थे। तो अभी 2 मिनट में वो लड़का कंडा लेके आता है अंदर से, तो वज़न भी आपके सामने हो जाएगा। आप लोगों ने मुझे जो एक्सपर्ट हज़रात हैं, अगर मेरी वीडियो देख रहे हैं तो वो मुझे बताएंगे, काइंडली बताएं कि ये बच्चा ब्रीडिंग पर्पज़ के लिए कैसा है। अल्हम्दुलिल्लाह हमें तो हर लिहाज से पूरा लगता है। निकोड़ा इसका बहुत अच्छा है। अब मोबाइल में ज़रा कम नज़र आ रहे हैं, या अब वीडियो में देखूँगा बाद में, क्योंकि धूप है, धूप से मुझे सही पता नहीं लग रहा। तो ये बच्चे कान इसके देखें, अहमद कान ज़रा दिखा पाए जो वज़न करना ना, हथ लिया कंडा छाँच या वो थे गिला ही है, क्योंकि धूप है फिर नज़र नहीं आएगा। कुछ लोग कहेंगे कि पता नहीं, सही आपने दिखाया। वजन कंडा ऑन कर दे, अपना काल्टा ला ला, अपना वज़न ऊपर करके कान दिखा दे रहा दे। कितना वजन है तेरा?
55 तेरे जिन्ना भावें बकरे का हो, तेरे जिन्ना तो नहीं होना। अब फड़ी बकरा इसकी कान चेक कराओ पहले। कान माशाल्लाह ये देखें जी, हर लिहाज से ज़बरदस्त है। चलाओ ऊपर, जी 42 किलो का माशाल्लाह ये बकरा है। 6 महीने हो गए, 42 किलो का बकरा और 32 इंच हाइट। तो आप क्या कहते हैं, ये बकरा हमने आपको दिखा दिया बाकायदा प्रॉपर वीडियो बना के। अब मैं आपको दिल की बात बताता हूँ, हमने इंशाल्लाह ताला इसको तैयार करना है। जो रुस्तम बकरा है माशाल्लाह बहुत अच्छा बकरा है, बड़ा आउट क्लास। तो आप क्या बता सकते हैं कि ये रुस्तम के मुकाबले में जाएगा, उसको कम्पीट करेगा या नहीं करेगा? बकरा आपने देख लिया, तो मुँह टर्न कर जरा दम। ये चीज़ छड़ दे। आजो सुल्तान जी नीचे आजा। तो एक छोटी सी वीडियो थी, उम्मीद है आप लोगों को पसंद आएगी। और जो भाई विज़िट करना चाहते हैं, जानवर आके देखना चाहते हैं, अब मैंने एक दिन पोस्ट लगाई, एक व्हाट्सएप ग्रुप ही था उसमें, कि हमारी बकरियां जो है वो 3.5 किलो दूध देती हैं। तो लोग जी इतनी 3.5 किलो कैसे देती हैं? हालांकि मैं लूसन वगैरह भी नहीं डालता, और ये मेरी बकरियों की आप सेहत देख सकते हैं सारे। लूसन नहीं डालता, मैं बकरियों को डालता हूँ। एक टाइम सबल से आ रहा है यहाँ माश का छिलका, और दूसरे टाइम में गंदम के अंदर वंडा मिक्स करके। तो ये सारे जानवर लगे हुए, सारी बकरियाँ मेरी गब्बन हैं। एक जो है वो बिल्कुल करीब है, ईद के दिनों में शायद जो है वो डिलीवर कर दें, हम 5-7 दिन ले लें। ये देखें, ये हवाना बना रही है बकरी, ये देखें। बकरी मेरे पास जो है ये सारी तकरीबन 3+ दूध देने वाली है। अब ये पार्ट से चेक करें आप लोग, ये क्या कमाल की बट है, शाइनिंग इसके अंदर बड़ी ज़बरदस्त है। और ये जब डिलीवर करेगी तो दूध आपके सामने होगा। कब्बा शेर माशाल्लाह। दुआओं में याद रखें, और आप किसी के भी जानवर देखें तो माशाल्लाह साथ में लाजमी कहा करें। ये इसकी जो है मैं बहुत खिदमत कर रहा हूँ, और ये सारे जानवरों में मुझे बहुत अजीज़ है। अल्लाह सब के जानवरों में हिफाजत करे। अल्लाह हाफ़िज़।